पकड़ के दिखा बुढ़िया। क्या कॉम्बिनेशन है, डोंट लाइक इट, आई डोंट लाइक गाइस। तुमको क्या लगा लास्ट एपिसोड में मैं डर गया? आज हम फिर से खेलेंगे ग्रैंड। आज हेलीकॉप्टर एस्केप बनता है रे बीड़ू। डे वन। जल्दी उठ जा। अब सबसे पहला टास्क है स्टन गन ढूंढना, उसके बाद और कुछ। दादी तेरा हेलीकॉप्टर लेके भागूंगा, भरती रही हो किस्तें, फिर बैंक वाले मारेंगे ना चुटोरों पे डंडे, फिर आएगा मजा। तो कोई है अभी? दादी आना आ जियो, नहीं तो मुक्का मारूंगा। कुछ भी नहीं है इसमें। इधर क्या है? इधर पेंटिंग का पीस है। चल ऊपर चलते हैं अब। आगे इधर क्या पड़ा है? स्टन गन। चल आया दादी, अब तेरे को बताता हूँ। छेती आया, ड्रामे ना कर। आजा आजा। लगाना करंट। आया मजा। दे दे। अच्छा कभी चढ़ गई ऊपर, दे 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 दे। इधर तो आ गया पक में। आया मजा। चल दे अपनी चाबी दे। ओए कहाँ घुस रहा है? समझ रहे हो, समझ रहे हो आप, समझ रहे हो ना? बेंच। ये शायद नीचे काम आएगा, इसको इधर फेंक। इधर क्या है? वेपन की। इसको भी इधर फेंक। अब देखना मेरा 200 IQ। देखा? चल नीचे चल। अबे चल, अरे चल जा। ये अब है क्या वो एलियन? अब बात साले, अब खा के दिखा। चल जल्दी। वेपन की भी ऊपर पड़ी है, अब इसके बाद उस जादू को ठोकते हैं। साला जादू की चौथी औलाद। आजा। कहते ड्रामे हो रहे हैं। चल निकाल ले बुक खींच। इधर क्या पड़ा है? गाड़ी में कुछ पड़ा है? नहीं रखा गाड़ी में। इधर हेलीकॉप्टर मैनुअल। लगता है दादी भी चाहती है मैं हेलीकॉप्टर लेके भागूं। चल ठीक है दादी, तेरी इच्छा मैं करूंगा। शॉटगन। ए दादी। Surprise, motherfucker. ए दादा आगे भाग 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 भाग। जल्दी भाग, जल्दी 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 जल्दी। मेरी शॉटगन इधर ही पड़ी है। जल्दी ये एलियन साले, जल्दी चल ले, जल्दी थोड़ा तेज। ये भी उठ गया एलियन साला। फटाफट चक्कर। दादी जल्दी आ, जा ड्रामे ना करे, सामने आ जा। यार पहले गोली लोड कर लो, पता लगे दोनों साथ में आके मेरा गेम बजा दिए। ए दादे, ए दादी आ रही है। दादी इधर देख, एटॉम में पीठ पे उड़ के गई दादी। मजा आ गया। ए दादे आजा, तेरी डार्लिंग मार दी। दादे वेयर आर यू? मैं दादी हूँ दादे के लिए। दादे वेयर आर यू? ए पीठ पे कर सीधा। ये होगी दादे की फोटो कंप्लीट। ए छोरे अब खुश है? चल का तेरे को चॉकलेट खिलाऊंगा अब बस। अब अपनी स्टन गन उठा के चलते हैं। नहीं शॉर्ट गन लेते हैं यार, स्टन गन की जगह शॉर्ट गन। ए दादी उठ के इसको पहले स्टन करो। आ जा रे दादी। लगा करंट, आया मजा? दादा तो नहीं आ रहा? नहीं आ रहा। उठा के फटाफट निकलते। साले ने जब तक आना तब तक मैंने निकल भी जाना। चल चल चल। दरवाजे की पीछे क्या है? ए ये करना है ना। फिर से। ए लगा नहीं। ए फिर मिस हो गया। अनलिमिटेड गोलियां ले सकते हैं ना इधर से। चल पूरी कर ले। ऐसे मार के देखते हैं। ए हो गया हो गया हो गया। फिर मिस हो गया। खत्म, गायब हो गई जादू। चल आ जाए। ए अरे यार फिर मिस होगी। अरे हो जा। चल होगी। अब नीचे जाके सामान लाते हैं पहले। ये उठा ले, फिल कर ले। दादी को ठोकेंगे। चल आया। कहाँ है दादी? वेयर आर यू? वेयर आर यू दादी? अरे किधर है रे? प्लीज आ जाओ। आई एम मिसिंग, आई एम मिसिंग यू। इधर तो नहीं। दादा ए ले ले मजे। और क्या? चल
आया दादी, तेरे से भी लेते हैं थोड़े मजे। किधर है, आजा सामने, थोड़ा प्यार मोहब्बत करें दादी। चल दादी आजा, आप इधर को गिट्टो पे गोली। आया ना मजा, गिर जा सीढ़ियों में साली, दादी को धक्का दे दो। इधर क्या बड़ा मीट खा लिए। ओ ये यूज करते हैं क्रोबार। चलाए दादे, क्रोबार वर्सेस क्रोबार, लड़ेगा भिड़ ले, आजा। अभी सर ये इसको यूज करके गैसोलीन, ये भी चाहिए अपने को हेलीकॉप्टर के लिए, नहीं तो बिना तेल के कैसे उड़ाएंगे भाई, बिना गैस के हेलीकॉप्टर कैसे उड़ाएंगे। इधर क्या है, डोर हैंडल नहीं है, चाहिए चाहिए। ओह सॉरी, क्या था जो भी है, चलो छोड़ो इसको, इधर फेंको। और इधर शायद अपने को कटिंग प्लायर्स चाहिए, चलते हैं नीचे भी, इसके बाद लाते हैं अपने कटिंग प्लायर्स। ये कटिंग प्लायर तो उठा ले, क्रोबार। वैसे देखा जाए दादी का बल्ला और ये क्रोबार, कौन जीतेगा, कमेंट डाउन। चल दादी, हाँ ना जियो, स्पीड रन करने लगा हूँ मैं। टीवी तोड़ दूँ तेरा। मजा आएगा। अब नीचे से उसको खोल के दादा उठा दिया। Surprise, motherfucker. साली तेरे को बताता हूँ अभी, क्रोबार यहीं पे पड़ा मेरा, ऊपर आ तो नहीं, रुक पहले नीचे करके देते थे। साले को भी बताता हूँ, कटिंग प्लायर्स, दादी की उंगलियां काट दूंगा साले इसमें क्या है, साइड से काटो भाई, पता लगे जादू आ गया। ओए दादू ही निकला। सेफ की, ये नीचे लगेगी, हट जा, बीच में आकर डरा है। कुछ है, चल ले यार, इधर से जाएंगे स्टाइल से, स्टाइल में रहने का वीडियो। सेफ नीचे, हम लोग बड़े स्टाइल से जाएंगे, फिर से स्टाइल से। सेफ में क्या है, अब बस कुछ भी करके शोर नहीं करना, ले होगा शोर, आएगी दादी, निकल फटाफट, जल्दी चल जल्दी चल, दादी पीछे ही पड़ी है, जल्दी चल, जल्दी जल्दी। दादी स्पीड रन करके दिखाऊंगा, पकड़ के दिखा। दादी दादी, अरे क्या कॉम्बिनेशन है, आई डोंट लाइक इट, मार दिया। हे डक्ट टेप यहाँ पे पड़ी है, वाह यार मैं ऊपर ढूंढ रहा हूँ। चल फटाफट लेके डक्ट टेप, अपना सब कुछ मिल गया, अब चलते हैं बस, अब अपना सारा सामान हो गया, अब कुछ नहीं चाहिए, अब सिर्फ निकलना है। अब देख दादी, बीच में ना मिल जियो, नहीं तो मेरा मत्था खराब हो जाएगा, समझ में आ रहा है ना, बीच में नहीं आना। इधर क्या पड़ा पहले देख, ग्लास फ्यूज, ये भी शायद चाहिए, चाहिए ये। चल अभी ऊपर चल, डक्ट टेप फेंक, फिर से चल नीचे। यार एक बार में दो सामान क्यों नहीं पकड़ सकता तू, अरे दादी आएगी, क्यों घेर दिया, पकड़ और निकल अब फटाफट। अब दादी नहीं छोड़ती शायद, ए दादी ना आ जाइयो पीछे से प्लीज। ए चढ़ गए, अब इसको खोलो और चुपचाप यहाँ से निकलो। ग्लास फ्यूज लेकर शायद यहाँ पे कोई काम है, गिर गया रे। What the fuck? अब नहीं गिरूंगा शायद, पहले सामान लेते हैं थोड़ा, एक ही बार में ना करें काम साला, क्यों इतना टाइम वेस्ट करना। हेलीकॉप्टर की तो बाद में गैसोलीन भरते हैं पहले, अब बस एक बार हेलीकॉप्टर पे नज़र मारें। माय फर्स्ट हेलीकॉप्टर एस्केप इन सेकंड वीडियो, अगली वीडियो होएगी डोर एस्केप। ए चल पहले, चल भर जा भर जा। एक चीज़ बोलूँगा, बुरा मत मानना, इसको भरते हुए मेरे को सुसु आ रहा है, जल्दी भर जा साले, बड़ी दबके आ रहा है। हो गया, हो गया। अब अपने को क्या चाहिए, ये पहले फट्टा हटा, इसी के कारण नहीं खुल रहा था ये। चल अब चलें इधर, ए मेरे को वो बंद कर दिया साले। डक्ट टेप उठाते हैं, चलते हैं। चल भाई, एक सोचने वाली बात है, डक्ट टेप से कोई प्लेन कैसे जुड़ेगा, फालतू बातें हैं। हैंड ग्रेनेड नहीं चाहिए, चल रे। यार लंबा कट क्यों मार लिया, उधर से जाना था शॉर्टकट से, मैं भी कुछ रही हूँ। चल पकड़ हेलीकॉप्टर की और चुपचाप अब हम निकल जाएंगे। दादी भरती रही हो किस्ते और बैंक वालों से खाइयो कट,
चुपचाप फटाफट फटाफट जल्दी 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 बैठ गया। गुड बाय दादी, मिलेंगे अगली वीडियो में तेरी बोट के साथ। अगली वीडियो बोट पे है, ठीक है, इसीलिए नीचे कम से कम मेरे को 10 लाइक चाहिए। अगर 10 लाइक होंगे अगली वीडियो ग्रैनी पे आ जाएगी। बाय बाय दादी। हो गया हो गया। सो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, बुरी लगे तो डिसलाइक करना, लेकिन कमेंट जरूर करना। तब तक के लिए बाय बाय।